And we shot for 2 days, and we had a cut of around 45 minutes. Yeah. So then we showed the film to people and friends. People started liking it. And then I had a friend who was co-producing with us. And we spoke here, since people are liking this kind of subject, so I think we should think more that there are a few things, issues which I wanted to address in this film, but we found maybe we need another film to say those things. Then I actually wrote the other two films. Yeah. So, and after writing, when we read the script, we discussed with people, they say bosses around, and the way they look at newcomers and people. Also, the third film is also, I think it's a part of my journey, because after film school, immediately we came to Bombay and started a production house on our own, and we wanted to do something of our own. So, I think partly three films had some part of my journey also. Yeah. Aditya, your journey? सिस्टम ये करना कमेंट करना बहुत सिंपलिसिटी से तो ये अपने एज आई टोल्ड बिफोर आल्सो बिकॉज आई एम आल्सो सोशल वर्कर एंड आई हैव डन अ लॉट ऑफ रिसर्च इन द फील्ड ऑफ एजुकेशन सो लॉट इज बीइंग सेड अबाउट एजुकेशन इन आवर कंट्री बट नॉट दैट मच इज बीइंग डन एंड पर्टिकुलरली फॉर द रूरल एजुकेशन What are the pitfalls? What are the challenges? And the real India lies in our villages, as people say. So what is the condition there? How can I show it without being very preachy? That was my main concern, without being very preachy, and how to show it in an entertaining way, which can be, you know, conducive and which can be attractive to the urban audience as well. So that I tried. And we did a lot of research, and we were very ably supported in this endeavor by the farmers of Bundelkhand. And everyone here will be surprised to know that it's actually a farmers' cooperative who has produced this film. So it's like when we were shooting this film, demonetization happened right in the middle of the film. And still, being in a village, being in that kind of atmosphere, our shooting did not suffer even for 1 hour. So that is the kind of support system which a village, which a lot of things can be done on goodwill. So basically what I wanted to say is a lot of talent is there in rural India. And I have been able to show what are the challenges there, what are the difficulties there. All the kids belong to that primary school only in which we shot. And most of those kids, by third or by the fourth day, they became so well versed with cinema language. They were saying things like song, action by third or fourth day. And sometimes they were correcting us. He said, there's a continuity mistake. You know, last scene he was holding it in left hand, now he's holding it in right hand. So much of talent is there, and amazing. And most of the cast also, apart from three or four actors. Transformation itne dheere dheere hota hai. आपके फिल्म में बहुत जल्दी हुआ तो वो अब बिकॉज वी हैव 2 hours सो इवन इफ इट इज लाइक स्टोरी ऑफ 2 centuries वी हैव टू शो इन 2 hours सो बट ऑफ कोर्स दैट ट्रांसफॉर्मेशन वुड हैव हैपेंड बिकॉज ऑफ द गुड टीचर तो क्लियरली आफ्टर जो आई एम सॉरी क्लियरली वी हैव वन क्लियरली आल्सो सो एंड लॉट्स ऑफ बंगाली फिल्म्स एंड बंगाली डायरेक्टर्स वी स्पोक टू हियर Really, the making of this film, how much time it took and what was the process? Well, the process was very interesting because this was made in very, very low budget. Low budget in the sense, not even 10 lakhs. And the length of the film is 70 minutes and we have shot for 4 days. Yeah. So since we didn't have much of location change and all, that's why it was also possible. And
credit to the actors, because small filmmakers or independent filmmakers, and it is becoming more and more difficult. And it is something which actually without the intervention of government and without government policies we won't be able to solve. Because sometimes the theatre owners, the theatre exhibitors, at the risk of sounding, they behave like mafias. They do behave like mafias, and it is a situation which every independent filmmaker faces, and it's a situation. Every film cannot be a robo, or every film cannot be a bubble. As you said, you are experienced. Yeah. So what I can do is like there are people who give us small packages for say like small releases. PVR does it, Cinepolis does it. They have director's cut, they have small releases where they release like say 20-25 shows all over India. So you can have a technical release, yeah. But as far as any commercial benefit of the technical release, it's impossible. So today independent filmmakers can pitch for a good digital release. They get a good Netflix or an Amazon package or somewhere else and make films in the kind of budget in which she said, so they can record. Frankly speaking, we have never computed it. So it was mostly made on goodwill only. I mean, we have also used the villagers' clothes and clothes and everything. I'd like to correct you. First of all, I think there are no distributors left. This is true. Everyone wants to ride on some bankable factor. That bankable factor might be a star, a present star, or a present director who's in a good, you know, or a present production house who's got a good, you know, image now that they are delivering successful films. So earlier it was not like that. There were people who used to distribute and do things like that. Yeah, because I think content is something that we should focus on in our future. That because if you have a good content, because if you go to an OTT platform, you see how you choose a film, which one to see. You go and you see the three lines about the story. There you have a Khan and a known unknown person side by side in two thumbnails. So you have to actually compete in terms of content. So more we go towards our future, I think this is where we are heading at. It's a high time that our distributors should understand that. But how does Netflix and all this help you out? What do you think about this new streaming media? I think Netflix or any other OTT platforms, they also want to understand if they take out the film, how come this film will be seen by the people. If you have enough buzz about the film before it goes to the platform, then it makes them happy. If it runs to many festivals and many people wrote about the film and people are talking, okay, you know, there is some good film which is doing good in festivals. So there's a buzz, and you have social media like creating buzz around it. So that's how they also see what is a film has already done in the market. Even it's in festival market or if it's released, then it's different case. But for indie films, I think that's how they judge. सबसे पहले तो थैंक्स टू एवरीवन फॉर कमिंग हियर एंड अच्छी फिल्मों के बारे में लोग एक बात कहते हैं कि अच्छी फिल्में बनाई नहीं जाती हैं, अच्छी फिल्में बन जाती हैं. तो फिल्म हमने सिंसियर एफर्ट किया था कि एक अच्छी फिल्म बनाई जाए जो कि एजुकेटिव होने के साथ साथ थोड़ी एंटरटेनिंग भी हो. तो जैसा कि आप लोगों को सबको पता ही है ये बात कि ये फिल्म ऑलमोस्ट अब तक एक 14 फिल्म फेस्टिवल्स में सेलेक्ट हो चुकी है और फिल्म को लगभग एक 10-12 अवार्ड्स मिल चुके हैं. तो फिल्म अब तक 14 फिल्म फेस्टिवल्स नेशनल इंटरनेशनल 14 फिल्म फेस्टिवल्स में सेलेक्ट हो चुकी है और ऑलमोस्ट इसको 10-12 अवार्ड्स भी मिल चुके हैं फिल्म को. तो फिल्म का
इंटरनेशनल और फिल्म फेस्टिवल सर्किट बहुत अच्छा गया एंड वी आर वेरी हैप्पी विद दैट. और जब हम फिल्म बना रहे थे तो फ्रैंकली हमने सोचा नहीं था कि इतना अच्छा रिस्पांस मिलेगा. और ये मुंबई में तो हमारी थर्ड या फोर्थ स्क्रीनिंग है. जागरण फिल्म फेस्टिवल में भी हम थे, थर्ड आई में भी हैं, कोलकाता इंटरनेशनल में भी हम थे. तो हम ये होप कर रहे हैं कि शायद हमको कुछ नेशनल अवार्ड्स वगैरह में भी हमारी कुछ होप है कि जिस तरह का सब्जेक्ट है और जिस तरह की चीज़ है शायद हमको मिले. सर, एज अ एक्टर किस तरह का कैरेक्टर था, क्या प्रिपरेशन करनी पड़ी, डायरेक्टर्स आपकी तरफ से क्या फिल्म एक डायरेक्टर का माध्यम होता है और उसमें डायरेक्टर का विज़न ही काम करता है, अपने कैरेक्टर को कैसे देखना चाहता है. और जब वो एक्चुअली फिल्म की कहानी मैं इनके पास लेके गया था, फिर इन्होंने डेवलप किया और फिर इन्होंने उस पर अपना दृष्टिकोण दिखाया कि हम इस तरह की फिल्म बनाना चाहते हैं और मेरा कैरेक्टर ऐसा दिखेगा और ऐसा इस तरह की चीज़ें होंगी. तो जहाँ पे भी मुझे ऐसा कहीं लगता था कि कैरेक्टर से थोड़ा बाहर आ रहा है तो मुझे हिंट दे देते कि ये ऐसे नहीं, थोड़ा ऐसे होना चाहिए. और वो उसमें बहुत हेल्पफुल रहा. तो मेरा बैकग्राउंड थिएटर का है और उसमें हम काफ़ी प्रिपरेशन के बाद करते हैं, कुछ कैरेक्टर करते हैं. उसमें भी जब आप डायरेक्टर का आपको विज़न पता चल जाता है, समझ में आ जाता है, वो आपको गाइड करते हैं तो वो और ही अच्छा हो जाता है, जिसको कहते हैं आप सोने पर सुहागा हो जाता है. तो बहुत अच्छा अनुभव रहा है. मैं अपना अपना वाला दोबारा देता हूँ क्योंकि उसमें सर जैसे कि रीच आउट होने के लिए फिल्म को जैसे कि बड़े स्टार होने की ज़रूरत होती है, तो आप बड़े स्टार ना जी. देखिए, बड़ा स्टार नहीं होना एक फिल्म की रीच को कम तो करता ही है, इसमें कोई दो राय नहीं है. क्योंकि अगर इस फिल्म में सपोज़ करिए शाहरुख खान होते तो ये फिल्म आप भी जानते हैं कि शायद वो नेशनल अवार्ड के इंडिया की तरफ से ऑस्कर के लिए भी भेजी जाती. हम लोग थोड़ा सा सेलिब्रिटी ऑब्सेस्ड और नेम ऑब्सेस्ड, वी आर अ नेम ऑब्सेस्ड सोसाइटी. लेकिन इस तरह की फिल्मों का अपना एक अच्छा चैलेंज है, अपना एक अलग चैलेंज है कि नॉन स्टार कास्ट की फिल्म को भी अगर हम एक लेवल तक पहुँचा सकें तो वो हमारी बहुत बड़ी जीत होती है. और इस फिल्म में मुझे नहीं लगता है फ्रेंकली कि अगर कुछ नामचीन कलाकार भी होते, आप सब लोगों ने शायद फिल्म देखी होगी, तो जो काम इन नए लोगों ने किया है इनसे बेटर काम वो कर पाते, वो मुझे थोड़ा सा डाउट है. तो एग्जैक्टली तो हाँ डेफिनेटली हम उसके लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं. और हमने बहुत सारे कॉरपोरेट्स को और बहुत सारे लोगों को हमने फिल्म दिखाई भी है, हमको बहुत पॉजिटिव रिस्पांस मिला है. और हम दिखा रहे हैं, रोज़ दिखा रहे हैं, सो दैट फिल्म के बारे में एक वर्ड ऑफ माउथ स्प्रेड हो और फिल्म को और लोग देखें, हमारे अगले प्रोजेक्ट्स में आसानी हो, हमारे एक्टर्स को और काम मिले, मुझे एज अ डायरेक्टर और अच्छा काम मिले और फिल्म का जो अपना एक मकाम है, जो फिल्म का एक इस फिल्म को जो एक मकाम मिलना चाहिए वो अपने मकाम तक पहुँचे. बहुत सारे OTT प्लेटफॉर्म्स आ रहे हैं जैसे Netflix, Amazon, so are you planning to release on या डेफिनेटली हम डिजिटल और OTT प्लेटफॉर्म्स पे भी जाएंगे और जो हमको बेस्ट डील देगा हम उसके पास ही जाएंगे. लेकिन फिल्म की थिएट्रिकल रिलीज़ भी होगी, फिल्म की थिएट्रिकल रिलीज़ भले ही छोटी हो लेकिन होगी ज़रूर और उसके बाद ही हम किसी डिजिटल प्लेटफॉर्म पे जाएंगे और वो भी लगभग ऑल दोज थिंग्स आर ऑलमोस्ट डन. We have shown it to a lot of people in Delhi and we are in the process of showing it. We have not actually shown it, but we are in the process of showing it to the right people in the ministries. And I'm sure if we get to them, they will definitely give us a great response. Because मैं आपको बताऊँ कि आज जो government की जितनी भी policies हैं, वो government की सारी policies इसमें cover हैं. वो भले ही बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ है, वो भले ही परिवार नियोजन है, भले ही स्वच्छ भारत है, all those policies जो भी हमारी government का जहाँ पर main thrust है, वो सारी policies बहुत अच्छे से कवर्ड है हमारी फिल्म में. तो डेफिनेटली वी आर होपफुल दैट द गवर्नमेंट विल गिव प्रॉपर एनकरेजमेंट टू दिस काइंड ऑफ फिल्म एंड एनकरेज फिल्म मेकर्स लाइक अस सो दैट वी कैन मेक समथिंग विच इज जो इंडियन कल्चर से हो और जो साफ सुथरा हो और जो थोड़ा सा मोटिवेशनल हो.
इस फिल्म का हिस्सा बनके मैं बहुत ही खुश हूँ। मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा फिल्म के डायरेक्टर आदित्य ओम जी को, जिन्होंने मुझे इस फिल्म का एक पार्ट, एक हिस्सा बनाया। और ये मैं बहुत खुश हूँ इस फिल्म का रिस्पांस देखकर, ऑडियंस का रिस्पांस देखकर कि ये बहुत अच्छी फिल्म बनी है। और इस फिल्म में मेरा जो कैरेक्टर है वो जिलेदार सिंह का है, जो एक फार्मर है और थोड़ा बहुत पढ़ लिख के वो अपने गृहस्थी और खेती का काम कर रहा है। लेकिन वो लड़कियों को पढ़ाने के उसका ये है, उसका जो नज़रिया है देखने का कि नहीं, लड़की पढ़ के क्या करेगी, घर का काम काज करना चाहिए उसे, घर का चूल्हा चौकी करना चाहिए। और गांव के स्कूल का खस्ताहाल देख करके, बदहाली देख करके वो ज़्यादा कुछ उससे अपेक्षा नहीं है गांव के स्कूल से, कि भाई गाँव में क्या पढ़ाई होगा, क्या टीचर लोग पढ़ाएंगे। लेकिन एक नया शिक्षक आता है और उसको भी उसी तरह से देखता है कि भाई ये क्या कर लेगा, कुछ ये आज तक नहीं हुआ तो ये क्या करेगा। लेकिन उसका जो देखने का नज़रिया जब बदल जाता है, जब उसकी बेटी जो नहीं बोल पाती है कुछ, तोतली बोलती है, वो भी एक भाषण प्रतियोगिता में प्रथम आ जाती है, तो उस शिक्षक के प्रति उसका सम्मान बढ़ जाता है कि नहीं भाई ये शिक्षक सचमुच एक त्याग और तपस्या की मूर्ति है, ये शिक्षा के क्षेत्र में कुछ करना चाहता है। तो इस तरह से एक बहुत अच्छी फिल्म है और मुझे तो बहुत अच्छा लगा इस फिल्म का पार्ट। सर आप क्या कहेंगे फिल्म के बारे में और क्या कहेंगे, किस तरह का पार्ट बनेंगे आप फिल्म में, थोड़ा सा अगर बताएं। सबसे पहले मैं जयप्रकाश सिंह अपने डायरेक्टर आदित्य ओम जी को बधाई देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ और आशीर्वाद देता हूँ, ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ कि उन्हें में और कामयाबी दें। मैं इस फिल्म का पार्ट बनकर के अपने आप को बहुत गौरवान्वित महसूस करता हूँ और भाग्यशाली समझता हूँ कि आदित्य ओम जैसे डायरेक्टर के साथ काम करने का मुझे मौका मिला और इस फिल्म का पार्ट होने का मौका मिला मुझे। जहाँ तक सवाल है इस फिल्म में किरदार का, तो मेरा किरदार एक हेडमास्टर का हाई स्कूल का। मैं भी चाहता हूं कि गांव में बच्चे अच्छे से पढ़े लिखे, लेकिन जो वहां की व्यवस्था है, जो माफिया लोग कवर्ड किए हुए हैं पूरी तरह से मिड डे मील पे लेकर के, शिक्षा विभाग को लेकर के, तो उसके इतना उनका दबाव है कि मेरा वश नहीं चलता है कि मैं कुछ कर सकूं। इसलिए उनकी हाँ में हाँ मिलाना, उनके साथ चलना मेरी मजबूरी हो जाती है। लेकिन जब एक क्रांतिकारी जैसा आशीष कुमार जैसा शिक्षक आता है, उसके अंदर की आग को देखकर मेरे अंदर भी एक नया उत्साह जागता है और मेरे अंदर ये पैदा होती है आग कि ये बच्चा शायद इस गांव के लिए, इस स्कूल के लिए, शिक्षा विभाग के लिए कुछ नहीं, बहुत कुछ कर सकता है। और कुछ दिन मैंने देखा भी, तो इसीलिए जब BSA साहब आते हैं औचक निरीक्षण पे, तो मैं उनसे निवेदन करता हूँ कि सर मेरा रिटायरमेंट अभी 6 महीने बाकी है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि वॉलंटरी रिटायरमेंट आप मुझे दे दीजिए और इस स्कूल के हेडमास्टर के पद पे, प्रिंसिपल के पद पे आशीष कुमार को आप नियुक्त कीजिए, जिससे इस देश की, इस समाज की, इस गांव की और इस स्कूल की सारी चीज़ें एकदम चमकती हुई नज़र आवें। धन्यवाद। इस फिल्म का पार्ट बन के कैसा लगा, जब लोग इतना अप्रिशिएट कर रहे हैं फिल्म को, इतने सारे अवार्ड्स मिल चुके हैं, कितना प्राउड फील करते हैं, और थोड़ा सा अगर अपने किरदार के बारे में? ऑफकोर्स, किसी भी चीज़ का, अगर आप किसी भी बेहतर चीज़ का पार्ट बन रहे हो तो आप प्राउड फील ज़रूर करोगे। और ये एक फिल्म नहीं है, फिल्म से परे की बात है, क्योंकि एक वातावरण है जो हमारी सोसाइटी में एग्जिस्ट करता है और हम उस वातावरण को लेकर हमने एक फिल्म बनाई है माँ साहब। और इसमें बहुत सारे किरदार में आप देखोगे, जहाँ तक कि मेरे किरदार की बात है, उसमें भी बहुत सारे बदलाव हैं। और बदलाव एक फिल्म का या एक किसी जीवन का, बदलाव के बगैर एक बेहतर जीवन नहीं हो सकता है। और जब तक फिल्म के किरदारों में बदलाव ना आए, वो बुरे से बेहतर की तरफ हो या बेहतर से बुरे की तरफ हो, बदलाव पे जीवन चलता है तो बदलाव पे फिल्म भी चलती है। कैरेक्टर्स के नॉर्मल लाइफ में भी और फिल्म में भी ट्रांसफॉर्मेशंस होते हैं, बदलते हैं, तो उसी तरह का बदलाव इस फिल्म में है। और ये फिल्म से बड़ी इसलिए है क्योंकि हम सब कहीं ना कहीं, हम इंडिया से बिलोंग
करते हैं, हम में से बहुत सारे लोग ऐसे रूरल विलेजेस से बिलोंग करते हैं जिनकी शिक्षा दीक्षा इसी तरह के स्कूल में हुई है जो हमने इस पर्टिकुलर फिल्म में दिखाया है। हम वहाँ से सब आगे निकले हैं, वो हमारा बीता हुआ कल भी है और हमारा आने वाला कल भी है। हमारा बीता हुआ कल इसलिए है क्योंकि जो हमारा बीता हुआ कल थे, कल हम उस प्लेटफॉर्म पर थे, वहाँ पढ़ रहे थे, लड़खड़ा रहे थे, अच्छी बुरी चीज़ें सीख रहे थे, और आज यहाँ पर आकर खड़े हुए तो हमारे आने वाला फ्यूचर यानी हमारे छोटे बच्चे उस सेम प्लेटफॉर्म पर पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, अच्छी बेहतर कम बेहतर जो भी शिक्षा उनको मिल रही है वो वहाँ से ले रहे हैं, तो हमारा आने वाला फ्यूचर भी है। तो उस फ्यूचर को बेटरमेंट करने के लिए भी ये फिल्म है, और सिर्फ फिल्म बनाना या इस तरह के सब्जेक्ट पे फिल्म बनाना एक सॉल्यूशन नहीं है। एक्चुअली फिल्म्स के बाहर निकल के हमें इन चीज़ों को एज नॉर्मल लाइफ में भी सीरियसली लेना चाहिए, तभी शायद इन चीज़ों का सॉल्यूशन निकल पाएगा। क्योंकि सॉल्यूशन कभी भी एक इंडिविजुअल पर्सन से नहीं होता है, लेकिन सॉल्यूशन इंडिविजुअल पर्सन से शुरू हो सकता होता है, और जब इंडिविजुअल पर्सन से स्टार्टिंग होगी तो उसके साथ साथ धीरे धीरे लोग गैदर करेंगे। जहाँ तक कि इस फिल्म की बात करूँ तो जो इस फिल्म में मेन कैरेक्टर है उसके इन्फ्लुएंस में आके सब लोग बदलते हैं, बच्चे बदलते हैं, गांव बदलते हैं, जो साथ में पढ़ाने वाले टीचर्स हैं वो बदलते हैं। जैसे कि मैंने प्ले किया है एक मिड डे मील का जो टीचर होता है उसका कैरेक्टर मैंने प्ले किया है, वो बहुत ही शुरू में मेरा सौभाग्य है कि मैं इस फिल्म का हिस्सा बना। अपने डायरेक्टर को धन्यवाद बोलूँगा और प्रोडक्शन टीम और जो मेरा फ्रेंड मतलब शिवा जी इसमें मेन कैरेक्टर कर रहे हैं, उन्होंने सजेस्ट किया मतलब इस कैरेक्टर के लिए, और उन्होंने वर्कशॉप के साथ साथ मेरा सिलेक्शन किया इस कैरेक्टर के लिए, बहुत खुशी हुई। और फिल्म के बारे में कहना चाहूँगा, बहुत ही खूबसूरत और बहुत सरल तरीके से चलने वाली फिल्म है, और ये फिल्म हर एक आदमी तक गाँव में जहाँ शिक्षा दी जाती है प्राइमरी एजुकेशन के हर एक टीचर और हर एक विद्यार्थी तक पहुँचे, तो इस फिल्म का भी फायदा है और समाज का बहुत भला होगा इससे। धन्यवाद। प्राउड फील करना तो जो है ना अब नेचर में आ रहा है, क्योंकि जब फिल्म बनती है और पहली स्क्रीनिंग होती है तब तक आपको एक फियर रहता है। हालांकि हम लोग कॉन्फिडेंट थे कि ये फिल्म जिस हिसाब से बनी है, जिस हिसाब से एडिट होकर सारी चीज़ें आई हैं, कि रिस्पांस अच्छा मिलेगा, बट फिल्म के जैसे ही है ना हमने फ्लोरिडा फिल्म फेस्टिवल में भी अवार्ड जीता, हमारी जो है हर जगह फिल्म जा रही है और अप्रिशिएट हो रही है, और सबसे बड़ी बात है कि ऑडियंस का जो रिस्पांस है, तो जो दिल से फिल्म बनी है वो लोगों के दिल तक पहुँच रही है। इस बात पे अगर प्राउड फील नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? प्राउड फील करना हक बनता है।